चलें अभी इस कैमरा को सेट करते हैं रोड की तरफ और उसके बाद जो है इसे रोड की तरफ सेट करते हैं और चलें जी करते हैं शुरू अल्लाह का नाम लेके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी अब देखते हैं इधर से निकलते हैं तो पता चलता है कितनी कितनी स्नो है। तो अब जब यहाँ से निकलेंगे तो पता चलेगा। ओए वाह भाई वाह, इतनी स्नो यार। क्या बात है, बहुत ज्यादा स्नो है भाई। स्नो बोले रुक गए तो ओह फुल स्लिप हो रही है गाड़ी जी। पिछली साइड जो है वो एक साइड पे जा रही है। इतनी ज्यादा स्नो में भाई ये जो है असल में अभी फर्स्ट स्नो पड़ी है तो इसके बाद जो है सब आहिस्ता आहिस्ता यूज टू हो जाएंगे। मतलब इसके बाद अब लगता नहीं है मेल्ट हो, तो देखते हैं। स्लिप बहुत ज़्यादा गाड़ी हो रही है, जो बैक है वो जिगजैग आ रही है गाड़ी की, लेकिन इधर से कैसे निकलेंगे भाई, किस साइड पे जाया जाए। ली वैन वाले रास्ते चलते हैं क्योंकि हाईवे जो है वो डेंजरस होगा। देखते हैं भाई। अभी जो है इधर लेकिन मतलब हर बंदे ने स्नो टायर जो हैं वो यूज़ किए होते हैं, विंटर में चेंज करवाते हैं लोग। और मेरी गाड़ी के भी जो हैं वो विंटर टायर हैं, तो उससे ही क्या होता है गाड़ी की जो स्लिप है वो कम होती है और ग्रिप ज़्यादा होती है, लेकिन फिर भी गाड़ियाँ काफ़ी स्लिप होती हैं, काफ़ी डेंजरस होती है ड्राइविंग। ये सीन था जी, चेक करें आप जो है वो कितनी स्नो है और क्या रश लगा हुआ है। इधर से निकलना जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो चैलेंजिंग सा है, स्लिपरी सा है। क्यों भाइयों, कैसा सीन लग रहा है आपको? और आगे उन्होंने चले रोड क्लीन की हुई है।
साइडों में आपको ये जो ढेर नज़र आ रहे हैं, ये मिट्टी के नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ स्नो के ढेर हैं। वो आपको आगे जो है लेफ्ट साइड पे क्लीन करके नज़र आ रहे होंगे। लेके जाने लगा हूँ मैं, लेकिन बहुत स्लिपरी है। अल्लाह ताला खैर करे। मुश्किल है लगे, अगर आपको लगानी पड़ जाए तो गाड़ी नहीं रुकती। पहले भाइयों आपने समर देखा था, आज आप विंटर के नज़ारे कर लें। देखें कितनी हार्ड जो है वो लाइफ है, और टेम्परेचर जो है वो अराउंड -17 है। नज़ारे हैं। बहुत जो है ना वो स्लिपरी कंडीशन है, और एक दफ़ा ये प्रॉपर जब पड़ जाएगी रोड पे, लाइक मतलब 2-3 दिन और पड़ेगी, तो उसके बाद जो है वो यूज्ड टू हो जाएंगे सब, फिर इतना डेंजरस भी नहीं होता। लेकिन अभी जो जब स्टार्ट में पड़ती है और उसके बाद जो है ये बहुत ज़्यादा डेंजरस हो जाता है।
शुरू हो चुकी है। मुझे नहीं लगता मैं आपको सारी वीडियो दिखा पाऊँगा आज, इसलिए इसको बंद कर देंगे। तो ये थी आज की वीडियो, और ये था विंटर का जो नज़ारा था, आपको दिखा दिया मैंने। और प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि अगर आप इस जगह पे होते और इस तरह की विंटर कंडीशन अगर आपके उधर हो जाए जहाँ पे आप हो, फिर आप क्या आज काम पे जाते या नहीं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। हाँ जी फ्रेंड्स, तो आज का जो ट्रिप था वो यही था हमारा, और आपने रोड्स देखी तो मेरा जो पर्पस था वो यही था कि आपको थोड़ा सा विंटर का भी सैर दिखाया जाए। मोस्टली जो है क्योंकि मैं अभी बिल्कुल इतने अरसा से व्लॉग नहीं बना रहा, तो मे बी आई एम नॉट वेरी मच प्रोफेशनल, तो लेकिन जो मैंने समर में व्लॉग बनाए थे, आज मैंने उसी साइड पे जाना था। आज मेरा जो ट्रिप था वो था स्विफ्ट करंट की तरफ, लेकिन जो है मेरे डिस्पैचर को पता चला कि रोड जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, तो उसने वो कहता है कि मैं नहीं चाहता रिस्क लूँ, तो उसने वो जो है मेरा ट्रिप जो है वो कैंसिल कर दिया। तो अभी जो है माइट भी अगर वेदर प्रॉपर गुड हुआ तो टुमारो जो है वो हम स्विफ्ट करंट का ट्रिप करेंगे, और फिर मैं आपको दिखाऊंगा रोड्स और कि विंटर में कैसा है सब। और पहले मेरे एक व्लॉग में आई थिंक सो कि मैं स्विफ्ट करंट का मैंने ट्रिप किया हुआ है, और उसका व्लॉग जो है वो मौजूद है, लेकिन जब आप विंटर का देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि टोटली सिचुएशन जो है वो कितनी चेंज है। क्रिसमस है आगे, और उसके लिए भी लाइक 4 डेज़ ऑफ होगा, और वो 4 डेज़ भी घर में गुजारे जाएंगे, और मैं ट्राई करूँगा कि उनमें भी मैं आपको कुछ ना कुछ जो है अपने साथ शेयर कराऊँ। तो ठीक है, सारे अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, और नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और सबके लिए बहुत ज़्यादा दुआएं, और सब जो हैं अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, सी या, स्टे ब्लेस्ड, पीस।